आपको इतनी बार बोला है कि पैसे मत चुराया करो। तुम क्या कर लोगी? रुक जाओ, अभी आपको बताती हूँ। ये देखो। अरे बाप रे, इसे कैसे पता चला कि मेरे पैसे यहाँ पर है? इसने तो मेरी पोल खोल दी। हो गया, अब बोलो। पापा दिन भर रील देखने में बिजी रहते हैं। चलो इनको केले की जगह पर करेला खिला देती हूँ, फिर पापा को पता चलेगा। अरे बाप रे, इतना कड़वा क्या है? ये तो करेला है यार। ये बच्ची मुझे बहुत परेशान करती है। बेटा थोड़ा तरबूज दे दो। ठीक है पापा, मैं आपको थोड़ा सा तरबूज दे देता हूँ। ये लो। चलो अब मैं पेट भर के तरबूज खाता हूँ। तरबूज बहुत टेस्टी है। बेटा यहाँ का तरबूज कहाँ पर गया? अरे मम्मी वो देखो, पापा चुरा के खा रहे हैं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तरबूज चुराने की? अरे मुझे इसने दिया